गुड मॉर्निंग बच्चों। इंग्लिश में कर रहे हैं हम साउंड ऑफ आई। क्या कर रहे हैं? साउंड ऑफ आई। तो कैसे करना है? देखो, एच आई टी क्या बनेगा? हिट। वैसे ही इसको 3-4 बार लिखना है आपने। एच आई टी क्या बना? हिट। एच आई टी क्या बना? हिट। हिट क्या होता है? मारना। पी आई एन पिन। पी आई एन क्या बन गया? पिन। पी आई एन पिन। आगे एफ आई एन क्या बना? फिन। एफ आई एन क्या बन गया? फिन। एफ आई एन क्या बना? फिन। आगे किट। के आई टी किट। के आई टी क्या बन गया? किट। के आई टी क्या बना? किट। ठीक है, इस तरह से आपने साउंड ऑफ आई के वर्ड जो है वो करने हैं। थैंक